एक बार एक मास्टर जी के घर बिजली बिल वाले आए क्योंकि मास्टर जी ने कई महीने का बिजली का बिल नहीं भरा था। बिजली बिल वाले ने मास्टर जी को बुलाया और बोला, तुम्हारे 6 महीने का बिजली का बिल बाकी है, बिजली का बिल क्यों नहीं भरा? मास्टर जी बोले, भाई साहब मैं नहीं भरता कभी बिजली का बिल। बिजली वाले बोले, नहीं भरता, तेरी लाइट काटनी पड़ेगी। मास्टर जी बोले, चाहे तुम जो कुछ भी कर लो पर मेरा लाइट नहीं काट पाओगे। बिजली वाले बोले, अच्छा इतनी अकड़ दिखाता है, चल आ खंभे पे तेरी लाइट काट के दिखाता हूँ। दोनों खंभे के पास आ गए। बिजली वालों ने खंभे पर चढ़ा और मास्टर जी की लाइन काट दी। मास्टर जी गुस्सा हो गए और गुस्से में बोले कुछ ऐसा जिसे सुनने के बाद बिजली वालों ने मास्टर जी की लाइन तुरंत चालू कर दी। पर उसे जानने से पहले कल आपको किसी से पैसे मिलेंगे। अगर आप 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो 3, 2, 1, go! अब ध्यान से सुनो मास्टर जी ने किया बोला। मास्टर जी ने अपनी जेब से बंदूक निकाला और बोला, बेटा ये मेरी जमीन है, तू बस नीचे आकर दिखा। समझ रहे हो?